हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज का व्लॉग है भाई मेरे टायर का। टायर देखो, इसकी तो ऐसी की तैसी हो गई है, बिल्कुल ही गंजा हो गया। साइड में बचा हुआ क्योंकि मैं पंजाब में था, तो अभी मैं टायर पसंद किया था अपोलो का। उसके बारे में सुना मैंने काफ़ी कि अपोलो का टायर बहुत अच्छा है, तो चलो मैं टेस्ट कर लेते हैं। बाकी प्राइस वगैरह मैं आपको आगे बताता हूँ, क्योंकि ये जो टायर था मैंने कॉन्टिनेंटल का डलवाया था। अगला टायर भी मैं दिखा ही देता हूँ, इतना फोर्स कर रहे हैं तो। ये अगला टायर अभी बिल्कुल भी घसा नहीं है, और ये भी कॉन्टिनेंटल का है। यहाँ से दिखा देता हूँ मैं। बैजुका ये मेरे को पड़ा था अराउंड 1800, और जो ये बैक वाला है ये पड़ा था मेरे को, कितने का पड़ा था, अच्छा 2900। तो अभी हम जा रहे हैं, ये मेरी बाइक है और ये पीछे मेरी सवारी वेट कर रही है। तो अभी चलते हैं। और इस महीने खर्चा काफ़ी ज़्यादा हो गया है, होने वाला है, बिकॉज़ ओ भाई साहब, बिकॉज़ ऐसा सीन हो गया। अभी बंद ही कर देता हूँ, पेट्रोल बचाओ ना। ऐसा सीन हो गया, अभी टायर चेंज करवा रहा हूँ मैं, ठीक है। सर्विस करवानी पड़ेगी और क्लच प्लेट जो है वो भी चेंज करवानी पड़ेगी। तो इस बार खर्चा थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। फ़िलहाल तो मैं टायर ही बदलवाने जा रहा हूँ, तो चलो चलते हैं। पहाड़ों में ये फ़ायदा है, तो भाई साहब पहाड़ों में ये फ़ायदा है कि न्यूट्रल जाती है गाड़ी विदाउट स्टार्ट किए हुए। तो वैसे ही अभी चल रही है, बस चढ़ाई में पेट्रोल लगता है, वापसी टाइम कोई चक्कर ही नहीं, जान दो खुला। चलो चलते हैं आप सीधा दुकान पे ही, बिना किसी बकचोदी के। तो भाई अभी हम पहुंचने वाले हैं शॉप पे, जहां से मैंने ऑर्डर करवाया था अपोलो का टायर। अल्फा 1 है कि कौन सा है, चल कुछ नहीं है। पता नहीं कुछ गल की मकान मालिक अच्छा है होने क्यों। नमस्कार भाई। नमस्कार जी। टायर आ गया? हाँ टायर आ गया केटीएम का। हाँ जी हाँ जी, आ गया। दिखाओ वाला। अच्छा 150/60 R17, ठीक है। डालते तो है नहीं, नहीं डालते हैं। ला पकड़। डलवाना भी ढंग से ना इसको, हाँ जी, डलवाना भी ढंग से ना। और इसमें ना यहाँ पे आपकी जो ये होगी ना, एयर की जो ये निप्पल होगी, हाँ जी, उसको इस लेवल में रखना है ना, इस लेवल पे। हाँ, ये लो, ये जो निशान दिया, ये तो टायर लगाने वालों का पता ही होना। पता नहीं होता कई बार ना। हाँ 5,000 से क्या कर लेंगे आप। चलो फिर भी ये वारंटी कार्ड इसका। ठीक है। कितने टाइम की वारंटी? इसका कितना दिया इसका? इसका 3 साल का। मतलब कट वगैरह लग जाए उसकी? कट की नहीं है इसकी, जो मैन्युफैक्चर जो फॉल्ट आएगा इसमें, कट तो एक तो लगेगा, जैसे बबल वगैरह निकलते हैं उसका। उसका सारा है। बबल कहाँ हाँ, निकलना इसमें? इसमें तो पता नहीं, पर पुराने वाले में निकल गया तभी चेंज कराना पड़ा। कड़े में कोई प्रॉब्लम आ गई हाँ जी। तो वो सारी है। चलो ठीक है, थैंक यू है ना। वारंटी कार्ड पड़ा हुआ है, इसमें टोल फ्री नंबर है, उसमें कॉल करो। हाँ चलो वो भी है। सारी ये मिलेगी आपको इन्फॉर्मेशन। ठीक है गई, धन्यवाद। चल फिर पाऊ। बटुआ खाली, इमरजेंसी। चलो जी चलो।
भाई साहब अभी मेरे को टायर जो है वो 5000 का पड़ गया है और सारी जगह पूछा मैंने 5600 5500 5400, लेकिन ये अंकल बहुत सही है, इन्होंने मेरे को 5000 का दे ही दिया आखिरकार। अपोलो का टायर ऑनलाइन भी भाई 5300 का है तब करके, बट किस्मत बढ़िया थी, मिल गया। तो अभी हम टायर लगवाने चलते हैं। और ये जो पुराना टायर है मैं सोच रहा हूँ इसको ख़त्म ही कर देते हैं, बर्न करके वीडियो भी बन जाएगी। और यहाँ पे मौसम थोड़ा ख़राब होने वाला है क्योंकि बारिश की बूंदें पड़ रही है। अरे वो गाना कौन सा था, मेरा यार टायर डलवा रहा है बारिश की जाए, क्यों? तो भाई इतने गरीब हो गया हूँ मैं आजकल कि पेट्रोल बनाने के पैसे नहीं है, रिजर्व में चला हुआ है काम। ये तो ऊपर लगानी पड़ेगी बाइक, पहले पूछ लेते हैं। हमारे विजय जी, ये इनकी बाइक, और ये जैसे आप देख पा रहे हैं इनका जो ये टायर है अभी ये इसको फाड़ने जा रहे हैं। जैसे कि आप वीडियो बनाई थी ये हमारे ये देखिए अभी ये पूरी तरह फटा नहीं है। धुआं ही धुआं हो गया लेकिन टायर फटने का नाम नहीं ले रहा। ये देखिए गौर से देखिए आप। भाई ये था टायर, भाई साहब ये निशान पड़े हैं। तो भाई साहब अभी मैकेनिक जी लग गए हैं काम पे टायर चेंज करने। और ये हमारा नया टायर जिसमें पिछवाड़ा रखा हुआ है इसने अपना क्यों पैनी बाबू पैनी। तो भाई ये है KTM विदाउट रियर टायर, देख सकते हैं आप। ये ऐसी चलती है बिना टायर से। इनविजिबल टायर जो है हमने डलवा लिया है अभी। अरे मजाक कर रहा हूँ, ये टायर है अपोलो का, काफ़ी सुना है इसकी ग्रिपिंग बहुत अच्छी है, तो मैं क्या यूज़ करके देखते हैं इसको। अपोलो अल्फ़ा H1। चलो अब डाल के ही करते हैं बात, फिर राइड करके देखते हैं। तो भाई साहब अभी टायर हमने डलवा लिया है। सवाले बड़े खड़ रहे थे वो, पिछली ब्रेक नहीं लगे रही।
जोगिंदर नगर। ये है ओनम, काफ़ी फेमस है और फेमस के साथ साथ पैसे भी बहुत लेते हैं। तो ये है अपना जोगिंदर नगर, अपना होम टाउन। तो अभी मज़ा आ रहा है टायर के साथ। जोगिंदर नगर का भाई ये सबसे फेमस कैफ़े है भाई। क्या नाम है इसका कैफ़े का? हब न्यूयॉर्क। कौन सा? हब न्यूयॉर्क। हब न्यूयॉर्क। और ये मालिक हैं और यहाँ पे शेफ़ है। तो अभी टायर वगैरह डलवा ली है, तो ये बोल रहा था कि ये पार्टी दे रहा है, तो ये पार्टी देने लगा है मेरे नए टायर पर। बहुत सही है कैफ़े, यहाँ का टेस्ट भी लाजवाब है। ये देखो मेन्यू, हब न्यूयॉर्क। तो ठीक है गाइस, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। इसी तरह मेरी वीडियो देखते रहिए और अप टू डेट रहने के लिए बेल आइकन दबाएं, सब्सक्राइब करें मेरा चैनल, ठीक है। और राइड लेके आऊँगा मैं। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें अगर कुछ बात है, मतलब कुछ भी है रिलेटेड, कोई और वीडियो डालनी है तो उसके रिलेटेड भी मैं वीडियो ज़रूर डालूँगा, पूरी कोशिश करूँगा। तो चलते हैं, थैंक यू, बाय बाय।